फायर ब्रांड माने जाने वाले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के भाषण के दौरान कैसे मंच पर ही मंत्री जी को नींद आ गई, वो भी देखिए। ये नींद भी बड़ी बेईमान है, न जगह देखती है न वक्त। मंच पर यूपी के सीएम योगी जी सरकार की उपलब्धियों का बखान कर रहे हैं और मंच पर ही मौजूद केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री अश्विनी चौबे झपकी ले रहे हैं। ये तस्वीरें हैं यूपी के देवरिया में मेडिकल कॉलेज के शिलान्यास की। मंच पर यूपी से लेकर केंद्र के मंत्री मौजूद थे। सब ठीक चल रहा था कि न जाने कहां से अश्विनी चौबे की पलकें भारी होने लगी। जब लोग उन्हें ही देखने लगे तो अश्विनी चौबे फौरन संभले, आंखों पर हाथ फेरा, लेकिन कुछ देर बाद वो फिर झपकी लेते दिखे। योगी से ज्यादा अब चौबे जी की नींद की चर्चा है। ये है एबीपी न्यूज़, आपको रखे आगे।